हाय दोस्तों, क्रिएटिव हैक चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि एक होम थिएटर को आप कैसे रिपेयर कर सकते हो। दोस्तों, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ी हर वीडियो पाने के लिए। आप सभी दोस्तों से आशा करूंगा इस वीडियो को आप ध्यान से समझना। अगर आपकी माइंड में कोई क्वेश्चन हो तो इस वीडियो की कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके पूछ सकते हो। चलिए दोस्तों, वीडियो को देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये है हमारा ऑक्स इनपुट और ये है ऑडियो आउटपुट। तो दोस्तों, ये हमारा खराब हो चुका है, तो दोस्तों इसको हम चेंज करेंगे। दोस्तों, होम थिएटर के पीछे की तरफ जो स्क्रू है, पहले मैं उसे खोल लेता हूँ। दोस्तों, मैंने सारे स्क्रू को ओपन कर लिया। तो दोस्तों, पीछे की तरफ जो ढक्कन है, इसको मैं बाहर निकाल रहा हूँ। दोस्तों, पहले मैं इस बोर्ड की स्क्रू को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों, हम इस ऑडियो बोर्ड को खोल लिए। आप देख सकते हैं कि हमारा एक आउटपुट ऑडियो जैक खराब हो चुका है। तो दोस्तों, हम पहले इसे निकालेंगे। तो दोस्तों, मैंने इस जैक को खोल लिए। देखिए दोस्तों, मैंने एक नया जैक खरीदा है। तो दोस्तों, ये आपको मार्केट में 20 रुपये के आसपास में मिल जाएंगे। चलिए इसको फटाफट से लगा लेते हैं। दोस्तों, इसको लगाने से पहले कुछ पूछताछ कर ले। ये दोनों है ग्राउंड और ये दोनों लेफ्ट राइट। मैंने इसको लगा लिया। अब इसको सोल्डरिंग आयरन की मदद से सोल्डर कर लेता हूँ। दोस्तों, मैंने सारे पिन को सोल्डर कर लिया। अब दोस्तों, मैं इसको पहले की तरह लगा देता हूँ। तो दोस्तों, हमारा होम थिएटर रिपेयर हो चुका है। तो दोस्तों, इसके सारे स्क्रू को हम पहले की तरह लगा देते हैं। दोस्तों, हमारा होम थिएटर अब ठीक है। उम्मीद करूंगा दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।